हेलो, कैसे हो? सब ठीक ठाक? ठीक है। तो आज हम करने वाले हैं नॉज़लिंग चैलेंज, जिसकी आपने इतनी डिमांड की है कि मेरा दिमाग भर गया है। अब पढ़ाई करूं तो दिमाग में घुसता ही नहीं है। तो सोचा कि चलो इसको दिमाग से निकालने के लिए कर ही देती हूँ। वैसे तो मैं ज्यादा जोर नहीं लगाऊंगी क्योंकि डॉक्टर ने मना किया है। तो गाइस, हमने इतनी नॉज़लिंग की विनती की है, तो हम नॉज़लिंग और स्नीजिंग करेंगे। स्नीजिंग करेंगे हम इस झाड़ू की सीख से, क्योंकि इसकी ये जो है बहुत नुकीली है। लीजिए, आप भी नाक में डाल के स्नीजिंग कीजिए। इतना कहते हो। और आज मैं करूंगी नोजलिंग साथ में। ज्यादा जोर तो नहीं लगाऊंगी, लेकिन हाँ करूंगी थोड़ी बहुत। देखते हैं आती है कि नहीं। कोशिश तो करेंगे कि आ जाए आप लोगों की इतनी बेनती से। और फ्रेंड्स, आपको इतना पसंद क्यों है? आप कभी बताते नहीं हो कि नोजलिंग क्यों पसंद है। स्नीजिंग चलो तो सोचते करके ठीक होती है, बड़ी प्यारी लगती है यार। इतना समझ नहीं आता नॉइंग क्यों। मुझे तो बहुत घिन आती है छोटे बच्चों की। नहीं निकलती वो बुलबुले से वो नाक के बुलबुले पसंद है क्या? किसको पसंद है? और छोटे बच्चों की तो इतनी नाक निकलती है, उनकी जाके देख लो। मुझे लग रहा है जितने भी नोज ब्लोइंग मांगने वाले हैं ना, सबकी नाक निकलती होगी और वो उसे चाटते होंगे। बताना कौन कौन चाहता है। देखती हूँ जो नोज ब्लोइंग मांगते होंगे ना वही होंगे, तभी तो नहीं नोज ब्लोइंग मांगते हैं, क्योंकि अपनी सारी नाक तो खा गए और मेरी देखना चाहते हैं जब मेरी निकलती नहीं है। मैं हूँ ही ऐसी साफ सुथरी बच्ची, बिल्कुल सही रहती हूँ। इतना पसीना आ रहा है गाइस, क्या बताओ। हर गर्मी गाइस, हाथ वाला पंखा लेके बैठी हूँ हवा करने के लिए, लेकिन क्या करूँ, हवा से गर्मी इतनी हो रखी है, फाइनली गिर गई। तो चलो गाइस, इसे संभाल के रखते हैं और अब करते हैं नोज ब्लोइंग। कुछ नहीं आया अभी तक, तो कुछ नहीं आया है अभी तक। अब एंड में करेंगे। चलो स्नीजिंग करते हैं। मुझे डर लग रहा है ये झाड़ू है, मुझे पक्का इससे आ जाएगी, वो बहुत पतली है ये। नागो में चिट्टी चला दी इसने। इससे पक्का छींक आ जाएगी। हाय यार, छोड़ो। यहाँ पे पहले बाल खोलते हैं। वैसे मुझे याद है किसी ने हॉरर मेकअप को भी कहा था, हॉरर मेकअप और मॉडलिंग वाला मेकअप। उसे मैं तब करूंगी जब मुझे कोल्ड होगा, क्योंकि तब मन नहीं करता है कुछ करने का, तो मेकअप ही कर लूंगी। और वैसे भी मैं हमेशा मेकअप भूतनी वाला ही होता है। मेरा हेयर बैंड हो गया, पता नहीं मेरा हेयर बैंड जो है ना बार बार पीछे चला जाता है। भाई ये बहुत तगड़ी है। मैं मेरी नाक पूरी, क्या भाई, मेरी पूरी नाक चल गई। पूरी नाक में अभी तक असर है। इतनी बुरी वाली छींक आई है, मेरे यहाँ तक असर चलेगा। मेरी नाक इतनी बुली बुली ठीक है मेरी चिंकी। मेरे बाल खराब हो गए गाइस इतनी छींकों के चक्कर में। देखो, गंदी छींके, छींक मांगने वाले भी गंदे।
ये इनको हमेशा कोल्ड होता होगा जो चीख मांगते हैं, क्योंकि ये ढंग से ख्याल नहीं रखते होंगे ना, चीख चाहिए इनको। सर्दियों में भी ठंडा पानी पीते होंगे ये चीख वाले। मेरे बार बार बाल खराब होना है यार, मुझे बहुत गुस्सा आ रही है। चीख भी सीख भी उड़ के जा रही है, सीख को चीख बोल रही है। देखो क्या दिमाग है मेरा। आप सब लोगों के साथ भी होता है ऐसा कभी कभी? ये थोड़ी छोटी छींक थी, लेकिन मुझसे छींक नहीं हो रही, वरना मेरे पूरे बाल खराब हो जाएंगे, और मुझे मेरे बाल खराब नहीं करने हैं, अगले दिन करूंगी। तो अभी नोज लेंगे, एक और बार करके देखते हैं। गाइस इतनी गर्मी हो रही है, मेरा हैंकी पसीने से तरबतर हो गया, मेरे पसीने से आई मीन। कुछ नहीं आया गाइस। मैं सोच रही थी मैं बर्फ चैलेंज भी कर दूं, नहीं निकल रहा। क्या घूर घूर के देख रहे हो? नहीं निकल पा रहा है, नहीं है मेरे नाक के अंदर, तुम्हारी तरह, जैसे तुम बचपन में चाहते थे नोजरिंग मांगने वालों। अगर दोबारा नोजरिंग मांगी तो समझ जाऊंगी कि तुम बचपन में बहुत नाक चाटते थे अपनी। बाय।